हम अपनी बहनों से नाराज़ बैठे गए ईद का कोई नहीं पता ईद गुज़र गई है तो बहनों की नज़रें जो हैं दरवाज़ा तकती रही कि अभी मेरा भाई आएगा अभी मेरी ईद लेकर आएगा और हम इतना बदबक़्त कि हम अपनी बहनों को ईद भी ना दे सकते हम उनको सोच भी नहीं सकते हैं आज हमारी बहन अगर हमारे घर आ जाए तो हम इतना बदबक हो चुके हैं इतना हम बदनसीब हो चुके हैं भाई कि जब हमारी बहन हमारे घर में आए जब वो वापस जाने लगे तो हम क्या कहते गए इधर से ऐसे ऐसे ओ वहाँ पर चिंची खड़ा हुआ है वो पकड़ के घर चले जाना है अन लॉकडाउन पर ये तो हमारी हालत है और अगर हमारी बीवी हमें कोई हुक्म कर दे कोई ख्वाहिश जाहिर कर दे रात के बारह बजे गाड़ी भी आ जाती है और दुकानें भी खुल जाती है यार वो बहन जो हमें पाल पोस कर इतना बड़ा कर गई माँ के जाने के बाद एक बहन माँ का किरदार अदा कर रही होती है माँ बन जाती है एक बहन उसके साथ हमारी मोहब्बत कहाँ गई है कहाँ है वो मोहब्बत और कहाँ है वो तड़पने वाले दिल जो अपनी बहनों की मोहब्बत में तड़पा करते थे वो तो नहीं है हमारे पास अब ईद आ गई है हमें पता ही नहीं है हो सकता कि आज किसी के दिन में ये बात जागे कि मैं अपनी बहन से सुह भी करूँगा अगर कोई नाराज़ है तो।, तो मैं उसको ईद भी देने जाऊँगा लेकिन पहले तो हमारे दरमियान ये तो ऐसा कोई कॉन्सेप्ट ही नहीं है ऐसी कोई बात ही नहीं है कि यार हमारी बहने भी बैठी गए जो हमारा दरवाज़ा तक रही और ये मुशाहदात की बातें गए कि जब एक भाई अपनी बहन को ईद देकर आता है चाहे वो ईद एक ही क्यों ना हो छोटी सी चीज़ क्यों ना हो उस बहन का दिल ना इतना बड़ा हो जाता है और वो ख्वाहिश कर रहा की होती है कि मेरे भाई ने आज मुझे ईद भेजी है मेरा भाई मेरे पास आया है और वो ख्वाहिश जाहिर करती है कि पूरे मोहल्ले की औरतों को मैं इकट्ठा करूं और उनको कहूं देखो आज मेरा भाई मुझे ईद देकर गया है इतना खुश होती है बहन और यह हदीस में आता है कि एक बहन की दुआ जितना अपने भाई के हक़ हाँ में कबूल होती है उतना किसी और की दुआ कबूल नहीं होती बहन की दुआ और ये मुशाहदात हैं कि बहनें जिस तरह टूट टूट कर अपने भाइयों के लिए दुआ करती हैं ना और किसी के लिए नहीं करती तो हम उस दुआ से क्यों महरूम गए हम उस मोहब्बत से उस शफकत से क्यों महरूम गए आज हमारी बहनें हमारी राह तक रही गए और हम मस्त हैं अपनी ज़िंदगी में ज़िंदगी कट रही है चल रही है कोई ना बहनों को नहीं पूछना हमने ले। लेकिन यार क्या जब हम छोटे होते थे क्या हमारी बहनें भी हमसे किसी चीज़ की नाइंसाफ़ी करती थी वो तो अपनी जेब खाली करके पैसे हमें दे दिया करती थी घर में कोई नुकसान हम करते थे हमारी बहन वो इल्ज़ाम अपने सर पर ले लेती थी, थी और हमें कुछ ना कहने देती हमारी बहन तो ऐसी होती थी कि भाई जब हम छोटे होते थे हमारे लिए पूरे ज़माने से लड़ जाती थी और आज क्या माहौल आया कि हमने बहनों को कुछ नहीं छोड़ दिया ना यार ऐसे ना बहनों के साथ मोहब्बत करो उनको ईदें भेजो तहफ़ भेजो कम नहीं होता बात। बहनों को ईद देने से अपने बहन भाइयों पर ख़र्च करने से माल कभी कम नहीं होता भाई अगर कम होता तो हुजूर पाक पागल सला तो सलाम इतना बड़े बड़े तहफ अपनी बहन को ना देते वो भी रजाई बहन है और हमारी तो यहाँ पर जनाब एक पेड़ से पैदा हुए हम बहन भाई और लड़ाइयाँ झगड़े इतना बढ़ गए हैं जनाब के मुँह नहीं लगाते ज़िंदगी गुजर जाती हैं बहनों को कोई मुँह नहीं लगा रहा और हमारे बच्चों के दरमियान इतना नफरतें पैदा की जा रही हैं कि भाई बाकी सब कुछ कर लेना है भुखों के घर नहीं जाना उससे बात नहीं करनी और हमारे घरों में जो लड़ाइयाँ हैं वो भी भुखों की वजह से हैं ना यार वो हमारी बहनें हैं वो हमसे मोहब्बत करती हैं उनके साथ शफक़त से पेश आना चाहिए के साथ मोहब्बत करनी चाहिए आज हर बंदा अपने दिल में ये नियत करके यहाँ से उठे कि भाई जितना मुझसे हो सका जितना मुझसे हो सका मैं अपनी बहन को ईद देने खुद जाऊँगा और उससे दुआएँ लेकर कर आऊँगा खुद ईद देने जाऊँगा मैं हर बंदा ये नियत करके यहाँ से उठे कि अपनी बहन को ईद खुद उठूँगा हर बंदा नियत करे और देखिएगा उसके बाद कितना हमारी ज़िंदगी आसान हो जाती है बहनों को क्या है यार वो अगर हम उनसे खुशी से यही कह दें कि बहन इस दफ़ा ईद मैं तुझे पहुँचाऊँगा वो खुश हो जाती है दो या ना तो वो एक गलत बात है लेकिन बहन को इतना कहने से भी वो खुश हो जाती है कि मेरा भाई मेरा ख्याल रखता है मुझे पूछता है लेकिन हम तो पूछ ही नहीं रहे हम तो कुछ सोच ही नहीं रहे